एक तोता था जिसका नाम मिट्ठू था। वो हर सुबह सब्जियों की टोकरी लेकर ताजी सब्जियां लो चिल्लाता हुआ गांव में घूमता था। मिट्ठू लोगों से मीठी बात करता और सबको हंसाता। एक दिन बारिश में उसकी सब्जियां भीग गईं, तो गांव के बच्चों ने मिलकर उसकी मदद की। मिट्ठू खुश होकर सबको तोहफे में आम दे दिया। सबने मिलकर गाना गाया और नाचा। तब से मिट्ठू गांव का सबसे प्यारा तोता बन गया।